आपका मतलब है अगर मैंने गन डेविल को मार दिया तो आप मिस माकिमा मेरे किसी भी सपने को पूरा कर देंगी? मतलब मेरा कोई भी सपना पूरा होगा? आपका मतलब है अगर मैं डेंजी गन डेविल को मार देता हूँ तो आप मिस माकिमा मेरा कोई भी सपना पूरा करेंगी, यही कह रही है ना आप? कोई भी से मतलब मैं हाँ, तुम जो भी कहो डेंजी।